आवाज़ है। कर रेस कर। तो हे गाइस, कैसे हैं? ये टोयोटा की इनोवा गाड़ी है और ये गाड़ी में क्या होता है ना, थोड़ा देर गाड़ी चलती है ना, गर्म होने के बाद इंजन से एक नॉइज़ आता है। तो कैसा नॉइज़ है अपन उसको डायग्नोस करेंगे, चेक करेंगे और देखते हैं क्या है। तो सबसे पहले मैं इसको एक्सीलरेशन करूँगा थोड़ा, क्योंकि अभी नहीं आ रहा है और गाड़ी जो अपना स्टार्ट है। तो अभी कोई भी आवाज़ नहीं है। चलो इंजन साइड चलते हैं। आदिल एक्सीलरेशन करते, एक्सीलरेशन कर। अभी कोई भी आवाज़ नहीं है। इसको 15-20 मिनट में चलने देता हूँ, फिर उसके बाद जब आवाज़ आती है मैं आपको सुनाता हूँ। क्योंकि कैसा है ना, ये गर्म होने के बाद आती है ये आवाज़। तो क्या आवाज़ है मैं आपको बताता हूँ और कैसे डायग्नोस करते हैं वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो थोड़ा चलने देते हैं। हाँ कर एक्सीलरेशन का। देख सकते हैं आवाज़ आ रहा है, धीरे धीरे आवाज़ बढ़ रहा है। रेस कर। बस बस। तो आप सुन सकते हैं ये चू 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 सीटी मार रहा है। कर रेस कर। हाँ आप सुन सकते हैं यही आवाज़ है। कर रेस कर। तो कैसा है ना, ये जो आवाज़ है ये ऑल्टरनेटर बेल्ट का आवाज़ है। ये जो ऑल्टरनेटर वी बेल्ट है ना, ये इसका आवाज़ है। बट अगर अपने को अभी ये कंफर्म करना रहे कि हाँ मतलब 100% यही गया है, तो मैं आपको बताता हूँ इसको कैसे कंफर्म करेंगे, कैसे क्लियर करेंगे कि इसका ही है। तो अभी मैं क्या करूँगा, थोड़ा पानी डालूँगा बेल्ट पे। थोड़ा मैं कूलेंट डाला हूँ। कर रेस कर। अभी आप देख सकते हैं पानी डालने जो आवाज़ था वो चला गया। इसका मतलब जो है ना अपना बेल्ट का ही है। तो चलो इसको खोलते हैं और मैं नया भी लेके आ गया हूँ, उसको इंस्टॉल करते हैं फिर आगे बताते हैं। आप देख सकते हैं अभी बिल्कुल आवाज़ नहीं है। बस बंद कर दे। अभी ये बेल्ट निकालने के लिए ना ये जो टेस्नर है ये अपने को कटाना पड़ेगा। तो कैसा इसका 14 नंबर का बोल्ट रहता है ये टेस्नर, 14 नंबर के पाना लगेगा इसमें। तो ये 14 नंबर का पाना लगा के अपने को खींचना रहता है, फिर जाके ये बेल्ट निकलेगा। बहुत हाई टेंशन रहता है इसका, तो इसके लिए मुझे पाइप लगा के निकालना पड़ेगा। तो चलो पहले निकालते हैं फिर मैं आपको आगे बताता हूँ। चल कटाया फुल कटा। बेल्ट को निकालते हैं। चल धीरे धीरे छोड़ दे। बेल्ट मैं उतार दिया हूँ। तो कैसा इसको ना पंखा के पीछे से निकालना रहेगा। ये फैन के पीछे से आएगा, ये देखो। तो आप देख सकते हैं मैं बेल्ट को निकाल के ले लिया हूँ। तो कैसा ना ये बेल्ट जो क्रैक हो गया है और जो आवाज़ करता है ना, ये कैसा ये हार्ड हो जाता है, उसकी वजह से आवाज़ करता है। और ये जो इसका गैप है ना टीथ का, ये बढ़ जाता है, तो इसकी वजह से ना ये आवाज़ करता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये क्रैक हो गया है कहीं कहीं से। तो मैं नया लेके आ गया हूँ। तो चलो उसको इंस्टॉल करते हैं, फिर आगे आवाज़ मैं आपको सुनाता हूँ आवाज़ आता है या नहीं। तो आप देख सकते हैं ये मैं नया लेके आ गया हूँ। तो कैसा इसमें भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो जिधर टीथ बैठती ना ये एकदम सॉफ्ट रहता है। तो कैसा ये जब तक सॉफ्ट रहता है ना तब तक आवाज़ नहीं करता। जब हार्ड हो जाता है ना ये चीज़ तब आवाज़ करता है। और जब हार्ड होता है ना फिर क्रैकनेस आ जाती है, मतलब क्रैक होने लगता है ये। और अभी इसका आप टीथ की गैप देख सकते हैं, इसमें ज़्यादा गैप नहीं है। और ये क्या जब गैप बढ़ता है ना उसकी भी वजह से आवाज़ करता है। सो चलो इंस्टॉल करते हैं इसको। तो पंखे के पीछे से इसको डालने का ये बेल्ट, इसे पंखा के पीछे डाल के घुमा देने का पंखा। तो
इधर फंस रहा है बस। पकड़। तो आप देख सकते अभी ये आ गया है। हम इसको चढ़ा लेते पहले। तो ये चीज़ कभी भी निकाले ना, इसके रोटेशन पे ध्यान देने का। मेन जो रहता है वो रोटेशन रहता है। आराम से देख सकते हैं मैं चढ़ा के ले लिया हूँ। अब करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। जा स्टार्ट कर। आप देख सकते हैं अभी कोई भी आवाज़ नहीं है। वापस से बंद करके कर। हाँ स्टार्ट। हाँ तो आप देख सकते हैं अभी कोई भी आवाज़ नहीं है। जो भी आवाज़ था वो बेल्ट का था। वो भी कैसा आवाज़ करता था जब गर्म होता था। गर्म होने के बाद मतलब 15-20 मिनट बाद। तो मैं इसको एक बार गर्म करके भी चेक कर लेता हूँ। थोड़ा 10-15 मिनट चलने देते हैं, फिर देखते हैं आवाज़ करता है कि नहीं। क्योंकि कैसा है ना, कभी भी अगर बेल्ट में आवाज़ रहे ना तो पानी डालने का, अगर पानी डालने पे चला गया तो समझ जाने का 150 टका उसका ही आवाज़ है। तो कैसा अपने केस में भी वैसा ही था। अपन पानी डालते थे, आवाज़ चला जाता था। तो थोड़ा मैं गरम करके चेक करता हूँ। जब तक करता हूँ वीडियो को पॉज। तो आप देख सकते हैं 15 से 20 मिनट हो गया है। गाड़ी को मैं स्टार्ट ही रखा हूँ, बट कैसा है कुछ भी आवाज़ इसमें नहीं है। तो जो भी अपना प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन घंटी ज़रूर दबाना, ताकि मेरा हर एक लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुँचता रहे। तो ये थी टोयोटा की इनोवा।